हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल दैट इज मिस्टर एंड मिसेस पंघाल। तो गाइस टाइम हो गया है 7:15। अभी मैं ऑफिस से आ गया और यहाँ पे प्रीक्षित ले रहा है दवाई। प्रीक्षित किस चीज़ की दवाई ले रहे हो? क्या ले रहे हो? दाई ले रहे हो? दाई ले रहे हो? क्यों ले रहे हो दाई? कोल्ड हो गया प्रीक्षित को। प्रीक्षित को कोल्ड हो गया, कफ हो गया, फीवर हो गया। कंफ्यूज हो गई थी मैं कितना देना है। मिट्टी लगती है मतलब 2 ml देनी होगी ना। और यहाँ पे प्रीक्षित बड़ा खुश हो गया, दाई ले रहा है लेकिन शकल बना लेता है। अब दूसरी दूंगी, अब दूसरी देंगे एक साथ ही? एक साथ ही? प्रीक्षित ये कोई खाने की चीज है? दवाई है ये, लिमिट की होती है। मम यम है तो क्या हुआ? बच्चों की यम ही होती है। बस ऐसे कर रहा। कैसे लेता है दवाई? दाई कैसे लेता है प्रीक्षित? ऐसे। और वो कहाँ है? वो कहाँ है मेरी बेटी का? बस कहाँ है मेरी बेटी की? बस बता दे कहाँ है वो। इसको रख क्या उसमें ड्रॉर में रख क्या? जब रख क्या? रख दो भाई, शाबाश, रख दो। गुड बॉय, आज अब दूसरी लेंगे, आज दूसरी लेंगे, आज दूसरी लेंगे। गुड बॉय। जंपिंग करेगा, देख जंपिंग करके दिखाओ। यस, ऐसे करो, रुको अब करो जंपिंग, करो जंपिंग। प्रीक्षु कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? आजा, फोन फोन को टच नहीं करते। बाहर क्या करोगे? क्या खा के आओगे? कहाँ जा? प्रीक्षु कहाँ जा रहे हो? बाहर घास आ रही है, घास। देखना अभी कुछ नहीं कर रहा है, जैसे घास का नाम लेगा ना फिर करेगा। प्रीक्षु ओहो, घास आ रही है बाहर। घास कैसे आ रही है? कैसे आ रही है? बाहर घास आ रही है माँ जी के पास। अरे लो टिकली। और गाइस इधर मम्मी बना रही हैं भुज्जी बथुए की। ये देखो, और मम्मी बहुत टेस्टी भुज्जी बनाती हैं। आजकल हम जल्दी खाना खाते हैं एक्सरसाइज करके। और इधर जोत भी लगा दी है मम्मी ने। जय बजरंगबली। सर्दियों में ये है कि जल्दी जल्दी काम हो जाता है, फिर टाइम बच जाता है। और अब तो थोड़ा दिन बड़े होने लग गए, इसलिए जब मैं ऑफिस से निकलता हूँ तो अंधेरा भी नहीं रहता है। पहले तो अंधेरा हो जाता था ऑफिस से निकलते टाइम ही। प्रीक्षु, वेयर आर यू गोइंग? वेयर आर यू गोइंग? हेलो प्रीक्ष, कहाँ जा रहे हो प्रीक्षी? बाहर क्या करने? डैडी टाटा करो फटाफट। लगेगी इसके दरवाजे की। कहाँ छुपोगे? ये आपके वो स्लीपर ले रहा है। ये हो गया शैतान, और शैतानी की भी इसने सारी हद पार कर दी। प्रीक्षित क्या नहीं करते इसको? क्या नहीं करना है? हाँ तो फिर क्यों कर रहा है टच? तो मम्मा की थोड़ी पहनी जाएगी। प्रीक्षित गैस को क्या नहीं करना है? गैस को क्या नहीं करना है? हाँ तो फिर टच क्यों कर रहे हो? चलो बाहर आओ, बाहर निकलो, चलो बाहर। टाटा। तो बड़ी घास आ रही है, घास। गेट बंद करो, घास आ रही है। अभी जाता धम। दम गिर जाएगा, आज खोल। अरे कहाँ जा रहे हो भाई? कहाँ जा रहे हो? टाटा टाटा बाय। स्पीड दिखाता है। ओ भाई कहाँ जा रहे हो? चलो यार, दूध भी लाने जाना है, मार्केट चलना है। 7:30 हो गए। ओ भाई क्या कर रहा है प्रीक्षी? ये खेलने की चीज है। ओ भाई प्रीक्षी, फ्रिज नहीं, फ्रिज को टच नहीं करना, टच नहीं करना। क्यों टच कर रहे हो? और इसको पैर से कौन चलाता है भाई? कौन? प्रीक्षित क्या कर रहे? आई ना चीख, आई ना। बदमाशी कर रहे हैं, बदमाशी कर रहे हैं। ये क्यों गिराया है नीचे? क्यों गिराया है नीचे? नीचे क्यों गिराया है? उधर लंच बॉक्स में पटक दिया। अब देखो भाई, अब मम्मी चलाएंगी चक्की। चक्की चलाएंगी माँ जी, कैसे चलाएंगी देखना। ए चलाई, चक्की चलाई भाई परीक्षित। फिर परीक्षित चलाएगा चक्की। अब कैसे चलाएगा? माँ जी चक्की चला रही भाई।
इतना काम हो। इधर कर रही है बंटी दूध गरम, ये परीक्षित का, ये हमारा दूध पियेंगे। मैंने क्या बोला था, गैस को क्या नहीं करना, गैस को क्या नहीं करना, टच नहीं करना, तो फिर क्यों कर रहे हो? देख माँ जी की चक्की देख कैसे चला रही है, कैसे चला रही है चक्की, ऐसे ऐसे चला रही है चक्की, कैसे चला रही है। अरे भाई, अरे भाई, आहा आहा। ये देखो गाइस, ना सेरेलेक खा रहा, सेरेलेक बना के रखा हुआ है, ना रोटी खा रहा और बर्गर खा रहा है। प्रिक्सु सुधर जा। अब देखो सेरेलेक खिलाएगी बंटी, देखना कैसे करेगा। बदमाश। ऑन हो गई भाई, बोलो हेलो हेलो, ऐसे नहीं हेलो नहीं बोलता, ऐसे बोलता है हेलो। आई एम सफरिंग फ्रॉम फीवर कोल्ड एंड कफ। क्या मम्मा दिख गई, अब दाई लेंगे, दाई दाई लेंगे, दाई एक दाई और लेंगे। कितनी दाई लोगे परीक्षित? अभी देंगे मम्मा, मम्मा देंगे। ओ ये क्या ट्यून लगा रहा है? डॉगी कैसे करे और परीक्षित कैसे करे? ऐसे हैं? क्या देख रहे हो भाई परीक्षित की तरफ? दाई ले रहा हूँ यू के, दाई ले रहा हूँ मैं तो। फिनिश मम, दवाई ले ली हूँ क्या मैंने? मम हो गई। एक और क्या अभी लेगा कि थोड़ी देर में? परीक्षित की नोज में डाल दी हमने नेजल। हेलो परीक्षित, ये और नहीं लाए हो क्या आज? ना, वही पुराने वाली है। ओके चलो भाई परीक्षित अब सोने की तैयारी करो। तो गाइस टाइम हो गया 9:45। परीक्षित अभी सो गया है, बड़ी मुश्किल से सोया है क्योंकि आज परीक्षित को सारी चीज़ें एक साथ हो गई, कोल्ड का, फीवर, लूज मोशन, परेशान हो रहा। देखो एक झलक परीक्षित की देखो कैसे सोता है। ओ भाई ऐसे कौन सोता है परीक्षित? पिक्सू मुंह में अंगूठा लिए सो रहा है और आँख भी खोल रहे हैं, तो मैं नहीं बोल रहा अब इसको। मतलब टच वुड में अभी तक सही हूँ, और सारे लोग बीमार नहीं होने चाहिए, परीक्षित भी जल्दी से ठीक हो जाना चाहिए। तो गाइस आज का ये व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, गुड नाइट।